तो हेलो गाइस, आप लोग कैसे? तो एक और नई वीडियो में आप लोगों का स्वागत है गाइस। आज के इस वीडियो में गाइस आप लोगों के लिए 444 एम्पलीफायर की रिपेयरिंग के बारे में बताऊंगा। जो गाइस आज आप लोगों ने देखा होगा, अक्सर आपके जो एम्पलीफायर अगर इस तरह का एम्पलीफायर है तो उसमें जो प्रॉब्लम है आती रहती है। तो गाइस आप लोग भी घर पर कैसे इसे रिपेयर कर सकते हैं खुद से। तो गाइस आप लोगों के लिए कुछ नहीं चाहिए। तो गाइस आप लोगों के लिए सिर्फ 20 रुपये का खर्चा होगा, आप लोग इस प्रॉब्लम के लिए सॉल्व कर सकते हैं। तो इसमें है क्या है प्रॉब्लम और कैसे करके सॉल्व करना है। तो गाइस आप लोग इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। अगर गाइस आप लोगों के लिए वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल के लिए सब्सक्राइब करें। तो गाइस आपके जो एम्पलीफायर में कुछ इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम है गाइस, जिसमें वॉल्यूम में कोई प्रॉब्लम है, अगर गाइस आपका जो वॉल्यूम में प्रॉब्लम हो, बेस में प्रॉब्लम है या ट्रेबल में प्रॉब्लम हो, किसी भी वॉल्यूम में कोई भी प्रॉब्लम हो, तो गाइस आप लोग इस प्रॉब्लम के लिए कैसे करके सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइस आज की इस वीडियो में आप लोगों को सबसे आसान तरीका सिखाऊंगा कि आप वॉल्यूम के लिए कैसे चेंज कर सकते हैं। अगर गाइस बिल्कुल आप नए हो तो गाइस सबसे आसान तरीका बताऊंगा कि वॉल्यूम कैसे करें आप लोग चेंज कर सकते हैं। तो गाइस देख सकते हो, उसके बाद में जो अपने एम्पलीफायर की जो पावर है वो सप्लाई बंद कर देना। उसका जो हमारा वॉल्यूम है, जो खराब वॉल्यूम हो चुका है गाइस, उसके लिए अच्छी तरह से किसी की मदद से तो हमें अच्छी तरह लिख अगले वायरिंग के बारे में बताऊंगा। जिस प्रकार से आप वायरिंग हटा रहे उसी प्रकार से आपको वायरिंग करना है। तो गाइस आप लोगों को इस बात का अच्छी तरह ध्यान रहना चाहिए। जिस प्रकार से आपने वायरिंग के हटाया है तो गाइस उसी प्रकार से आप लोगों के वायरिंग करना है नए वॉल्यूम के ऊपर। तो गाइस मेरे पास तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि गाइस मैं तो रिपेयरिंग करता रहता हूँ गाइस। तो अगर गाइस आप नए हो तो गाइस आप लोगों के लिए इस बात का अच्छी तरह ध्यान रहना चाहिए। तो गाइस जो मेरा वॉल्यूम वो खराब हो चुका है, उसके बाद गाइस आप लोग देख सकते हैं मेरे पास एक नया वॉल्यूम है गाइस, जिससे मैंने ऑनलाइन परचेस किया था गाइस। और गाइस आप भी कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट की ऑनलाइन परचेस करना चाहते हैं तो मैंने इस वीडियो में आप लोगों के लिए अच्छी तरह बताया गाइस कहाँ से आप परचेस कर सकते हैं। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं इसी प्रकार से मैं फट करके उसमें और उसके बाद कलेक्शन करना सिखाऊंगा, कैसे करें कलेक्शन करना है गाइस आप लोगों के लिए अच्छी तरह से। अगर गाइस आप लोग भी चाहते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट के लिए परचेस करना तो आप लोग इस वीडियो के नीचे कमेंट करें गाइस, मैं आप लोगों के लिए लिंक दे दूंगा कि मैं इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट के लिए कहां से कैसे करें परचेस करता हूं, वो भी बहुत चीप प्राइस पे। तो गाइस आप लोग भी मंगा सकते हो घर बैठे इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट। तो गाइस इस वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें, मैं आप लोगों के लिए डिटेल के साथ बता दूंगा कि मैं कैसे करके परचेस करता हूँ। तो गाइस आप लोगों के लिए वॉल्यूम की जो वायरिंग करते समय इस बात का अच्छी तरह ध्यान रहना चाहिए गाइस। जिस प्रकार से आप लोगों ने वायरिंग के लिए हटाया था गाइस, उसी प्रकार से आप लोगों के लिए वायरिंग लगाना है गाइस। अगर गाइस आप लोग नए हो तो गाइस आप लोग जो वायरिंग हटाते समय गाइस जो वायरिंग लगा था, जिस समय आप लोग वायरिंग को हटा रहे हैं उस समय से गाइस आप लोगों के लिए एक फोटो खींच लेना है, जिससे गाइस आप लोग ये भूले ना गाइस और अपनी वायरिंग के लिए प्रॉपर कर सके। तो गाइस अगर आपका ये 444 एम्पलीफायर में कोई भी प्रॉब्लम हो, ये ब्लूटूथ की प्रॉब्लम हो या गाइस इसमें ऑडियो ना आ रही है, साउंड नहीं आ रही है गाइस, उसका ट्रांसफार्मर खराब हो चुका है, कोई भी प्रॉब्लम हो तो गाइस आप लोग इस वीडियो पर कमेंट कर सकते हैं। मैं गाइस आप लोगों के लिए उसके ऊपर डिटेल में वीडियो बना दूंगा। तो गाइस मैं आप लोगों के लिए इसके वॉल्यूम फिट करके और इसकी साउंड के लिए चेक करके दिखा देता हूँ जो मेरा एम्पलीफायर है वो प्रॉपर रिपेयर हुआ है नहीं हुआ है। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं अच्छी तरह से मेरे जो पैनल में लाइट आ चुकी है और मेरा जो साउंड है वो अच्छी तरह रिपेयर हो चुका है। तो गाइस हमारी इस मेहनत के लिए गाइस हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और गाइस बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए सबसे पहले मिल सके। तो फिर मिलेंगे हम इस तरह की नई वीडियो में।